अगर आपसे कहा जाए आपने रात अकेले गुजारनी है, तो क्या आप रात को इस बिस्तर पर अकेले सो सकेंगे? कभी भी नहीं सो सकेंगे। भाइयों, अगर हमारी बदअमालियों की वजह से हमारी कब्र सांपों का बिस्तर बन जाए, तो हम कैसे अज़ाब की शिद्दत को सह पाएंगे? जिसके बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो सांप जब एक मरतबा मुर्दे को डसता है तो 70 हाथ नीचे ज़मीन पर मुर्दा चला जाता है, और अगर वो एक मरतबा दुनिया के ज़मीन पर फूंकार मार दे जिस जगह पर, क़यामत तक के लिए उस जगह सब्ज़ा नहीं हो सकेगा। तो अगर हम बदअमालियों में मुब्तला हैं, आज हमारे पास मौका है, हम तौबा कर लें और हम अल्लाह ताला से रजू कर लें। दुनिया की सहूलत के लिए हम कितनी मेहनत करते हैं, दिन रात एक करते हैं, रोडें पक्की की जा रही हैं, दुकानों पर मेहनत की जा रही है, घरों पर मेहनत की जा रही है। भैया, जिस कब्र में हमने हमेशा के लिए रहना है, उसकी सहूलत के लिए, आसानी के लिए भी हमें कुछ ना कुछ तो करना चाहिए।